Hello and welcome everyone. Right now I am at Zara goat farm. Here Imran bhai is treating a goat kid. इसको कफ हो गया है, सो एक इंसानी इलाज ही दे रहे हैं इसको, लाइक नेबुलाइजिंग ट्रीटमेंट कर रहे हैं इसका. इट्स सेम एज वी ह्यूमंस डू दिस एट द क्लिनिक्स और इन हॉस्पिटल. ये इसको भाप दे रहे हैं, वेपर दे रहे हैं, ताकि जो इसको कफ जो जमा हुआ है वो निकल जाए. और इंशाल्लाह ये पूरा प्रोसीजर हम लोग देखेंगे ये कैसा क्या करते हैं. और एंड ऑफ द वीडियो में आपको मैं इस दवाई का नाम भी बताऊंगा. सो वंस अगेन आई एम एट ज़ारा गोट फार्म एंड यहाँ पर बकरे पलाई पर भी लिए जाते हैं, बट सिर्फ और सिर्फ खस्सी लिए जाते हैं. एंड इसी तरीके का स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है यहाँ पर बकरों को. बकरे बीमार पड़े तो भी ऐसे इंसानी ट्रीटमेंट दिया जाता है और अल्हम्दुलिल्लाह रिकवरी भी बहुत अच्छी होती है. और मैं इसकी रिकवरी वीडियो भी डालूँगा इस वीडियो के बाद इंशाल्लाह.